Hello friends, myself Hilar Karuna Garg, practicing in acupuncture and diet since 1996. आज मैं आपको घर पे सर्दी खांसी ज़ुकाम ये चीज़ें अच्छे करने का एक बहुत ही सिंपल तरीका बताने जा रही हूँ। एक पेन से आप अपने हाथ पे एक बहुत ही सिंपल सा ड्राइंग बनाएंगे। सबसे पहले ये थंब की सीध में ऐसे एक स्ट्रेट लाइन आप ड्रॉ करेंगे। फिर जहाँ पर ये ब्लैक एंड वाइट स्किन मिल रही है हाथ की आपके, वहाँ ऐसा एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे इस लाइन तक। अब आप यहाँ से ऐसा एक लेते हुए ऐसा ड्राइंग एक बनाएंगे अपने हाथ पे। फिर आप एक मॉक्सा स्टिक लेंगे, जैसा कि हम अपने पहले वीडियो में आपको बता चुके हैं कि ये किस तरीके से इस्तेमाल करना है। फिर भी शॉर्ट में मैं आपको दोबारा बता रही हूँ। इस मॉक्सा स्टिक को लाइटर की हेल्प से आप ऐसे जलाएंगे और तब तक जलाएंगे जब तक ये आगे से रेड ना हो जाए। हल्का हल्का सा घुमाएंगे और मॉक्सा स्टिक को बहुत ही सॉफ्ट हैंड के साथ आपको यूज़ करना है। हल्का सा फूंक मारेंगे। आप देख रहे हैं अब ये रेड होना शुरू हो गई है। देखिए, अब इसे आपने सिकाई करनी है इस हाथ पर इस तरीके से। सबसे पहले आप यहाँ से ऊपर से शुरू करेंगे। अगर ज़ुकाम ज़्यादा है तो टिप ऑफ द थंब पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करेंगे। 1 इंच की दूरी मेंटेन करनी है। इस तरीके से आप इस एरिया को सिकाई करेंगे। फिर इधर आ जाइए, इस एरिया पे आ जाइए। गले में दर्द है तो इस एरिया पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करेंगे। देन नीचे के एरिया पे आ जाएं। अब हमने ये जो ड्राइंग बनाया था बीच में इस हिस्से को हमें छोड़ना है। यहाँ मॉक्सा नहीं करनी है, इसे छोड़कर बाकी के ये सारे हिस्से पे हमें मॉक्सा करनी है। यहाँ मॉक्सा करनी है। जितनी हीट हमसे टॉलरेट होती है उतनी हीट हम करनी है। देखिए, ऐसे जब आप ऊपर के थंब पे करेंगे तो ज़ुकाम में फ़ायदा होगा। बीच के पार्ट पे करेंगे तो गले में दर्द, गला पकना, इसमें फ़ायदा होगा। एंड नीचे के पार्ट में करेंगे तो चेस्ट कंजंक्शन, कफ, वो धीरे धीरे करके जो कफ जो जमा हुआ है आपकी चेस्ट में वो मेल्ट होके निकलना शुरू हो जाएगा। इस स्टिक और आपके हाथ के बीच का डिफरेंस 1 इंच का रहना चाहिए। जितनी हीट आपसे टॉलरेट हो आप सिर्फ उतना ही इसे करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं करेंगे। जब ये आपने पूरे एरिया को एक्टिवेट कर दिया, इसे हीटअप कर दिया, उसके बाद हम एक ग्लास में ऐसे नमक लेंगे और इसमें मॉक्सा स्टिक को ऐसा डिप करके बंद कर देंगे। अब इस हाथ पे मॉक्सा हो गया है। इस हाथ को आपको अगले 1 घंटे तक पानी से बचाना है। हैंड वॉश नहीं करना है।